الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفي أمرنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا صدق. بزرگان محترم، برادران عزیز اور میری اسلامی بہنیں، اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی جبلت اور طبیعت ایسی بنائی ہے کہ وہ اپنی جیسی مخلوق پر اعتماد اور بھروسہ کرتا ہے، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ وہ اپنی جیسی مخلوق پر زیادہ اعتماد کرتا ہے، زیادہ بھروسہ کرتا ہے، باوجود اس کے کہ وہ جانتا ہے کہ یہ مخلوق ناقص ہے، یہ مخلوق عاجز ہے، یہ مخلوق کمزور ہے. کیونکہ اپنے ضعف اور کمزوری کو انسان خود اچھی طرح جانتا ہے، اس کے باوجود اپنے جیسی مخلوق پر وہ اعتماد اور بھروسہ رکھتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اصل میں انسان مشاہدے کا بندہ ہے، کیونکہ اپنی جیسی مخلوق اس کو نظر آتی ہے، اس اپنے جیسی مخلوق کے افعال و اعمال کا وہ مشاہدہ کرتا ہے. چونکہ وہ مشاہدے میں آنے والی مخلوق ہے، اس کے اقوال و افعال، احوال و اعمال اس کے سامنے نظر آتے ہیں، اس لیے وہ اپنے جیسی مخلوق پر زیادہ بھروسہ اور اعتماد کرتا ہے بنسبت اس ذات اور ہستی کے جو اس کی مخلوق سے بالا تر ہے. وہی بات ہے کہ انسان چونکہ مشاہدے کا بندہ ہے، جو چیز اس کو نظر آتی ہے وہ اس کو تو وہ گویا کہ تسلیم کرتا ہے، اس کا اثر تو لیتا ہے، لیکن جو چیز نظر نہیں آتی اس کا اثر لیتا نہیں ہے. جیسے پنجابی میں ایک مثال بنی ہوئی ہے، سمجھانے کے طور پہ میں آپ کو کہتا ہوں کہ پنجابی میں ایک محاورہ ہے، کہا جاتا ہے کہ رب نیڑے کے گھسن، یہ مکہ کہ رب نیڑے کے گھسن، تو وہ کہتا ہے گھسن، حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے، لیکن شاہ رگ سے زیادہ جو قریب ہے وہ تو اس کو نظر نہیں آتا، لیکن شاہ رگ سے جو زیادہ قریب ہے وہ تو اس کو نظر نہیں آتا، لیکن وہ جو گھسن جو شاہ رگ سے بہت دور ہے وہ اس کو نظر آتا ہے. چونکہ مشاہدے کا بندہ ہے، اس لیے اس کو وہ مکہ تو نظر آتا ہے کہ مجھے پڑے گا، لیکن جو خدا بچانے والا شاہ رگ سے قریب ہے وہ اس کو نظر نہیں آتا، تو وہ یہ کہتا ہے کہ گھسن. یا انسان کہتا ہے کہ عقل بڑی کہ بھینس، تو وہ یہی کہتا ہے کہ بھینس، کیونکہ چھوٹی سی دماغ کی ڈبیا کے اندر عقل ہے، وہ چونکہ بہت چھوٹی اس کو نظر آتی ہے، اور بھینس ایک دیو ہیکل اس کے سامنے کھڑی نظر آتی ہے، تو وہ یہی فیصلہ کرتا ہے کہ بھینس عقل سے زیادہ بڑی ہے. حالانکہ اس کو یہ خبر نہیں کہ اگر وہ حقیقت کی نگاہ سے دیکھے تو اس کو عقل بڑی نظر آئے گی.
और ये हकीकत की निगाह उसको उस वक्त हासिल होती है कि जब ये सर की निगाहों से देखना छोड़कर दिल की निगाहों से जब चीज़ों को देखने लगता है, अब उन चीज़ों के हकायक इसके सामने खुलते हैं। अब उसको पता चलता है कि नहीं, कि रब नेड़े के घसोन का जवाब यह कि रब नेड़े है, क्योंकि वो खुद कह चुका है वह नहनु अक्रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, मैं तुम्हारी शारग से भी ज़्यादा करीब हूँ। और ये कहने का मकसद ये है कि जब तुम कोई नेकी करो तो समझ लो कि जो शारग से ज़्यादा करीब है उसने नोट कर लिया है, उसी ने तो अजर सवाब देना है। ये जो मखलूक आजिज नज़र आती है, इन्होंने कुछ नहीं देना है। मैं अगर अपनी रियाकारी से उनको अपनी नेकी जिताऊँ तो बेकार बात है कि जिसने मुझे इनाम व इकराम नवाजना है वो तो शारग से भी ज़्यादा करीब था, उसके रजिस्टर के अंदर मेरी नेकी जब नोट हो गई तो फिर मुझे इस नाकिस मखलूक को बताने की ज़रूरत नहीं है। तो उसके अमल में इखलास पैदा हो जाएगा, अमल में जब इखलास पैदा होगा तो वो समझ जाएगा कि हाँ वाकई वही एक ज़ात है कि जो शारग से ज़्यादा करीब है। इंसान अगर कोई कौल, कोई फेल, कोई अमल करने लगे तो उसकी रजा के लिए करे, क्योंकि वो शारक से ज़्यादा करीब है, उसने तुम्हारी नेकी को नोट कर लिया है। उसका इनाम हकीकत में इनाम है, इस दुनिया का इनाम हकीकत में इनाम नहीं है। दुनिया के जितने भी अवार्ड दे दे, जितनी भी शाबाशें दे, ये सब फना होने वाली हैं, क्योंकि खुद दुनिया फ़ानी है तो उसके सारे अकवाल व अफ़ाल भी फ़ानी हैं। लिहाजा वो एतमाद नहीं करता कि अगर ये मुझे शाबाश भी दें तो शाबाश की कोई कीमत, हाँ वो ये सोचता है क्योंकि वो अब हकीकत की निगाह से देख रहा है कि अल्लाह तबारक व ताला इतना करीब है कि मेरी नेकी को सबसे पहले तो अल्लाह तबारक व ताला ने नोट किया है। और वो बादशाहों का बादशाह जो इनाम देगा वो इनाम हकीकत में वो इनाम होगा, दुनिया में भी उसका समरा जाहिर होगा और आखिरत में भी सुरखुरू हो जाएगा। तो ये इखलास कामिल उसके अमल के अंदर पैदा हो जाता है। क्यों? वो दिल की आंख से देखना शुरू कर दिया। और मोमिन का कमाल ये कि जब दिल की आंख से देखता है तो फिर सर की आंख पर एतमाद नहीं करता। सर की आंख से जो कुछ उसको नज़र आता है उसको वो सिर्फ एक आर्जी नक्शे समझता है, एक आर्जी तस्वीरें समझता है, इनमें हकीकतें नहीं। जैसे तस्वीरों के अंदर हकीकतें नहीं होती, तस्वीर अगर खाने की बनी हो वो तुम्हारी भूख नहीं मिटा सकती, तस्वीर अगर पानी की बनी हो वो तुम्हारी प्यास नहीं बुझा सकती, तस्वीर अगर आग की बनी हो वो जला नहीं सकती। तो बिल्कुल इसी तरीके से इस कायनात के अंदर जो कुछ होता नजर आता है, मोमिन जब दिल की निगाह से देखता है वो समझ जाता है ये कायनात में जो दौड़ती नजर आती है ये चलती फिरती तस्वीरें हैं, इसके अंदर हकीकतें नहीं हैं। हकीकतें वही हैं कि जो अल्लाह तबारक व ताला ने दिल की आंख से हमें दिखला रखी। तो फिर मखलूक से हट जाता है, मखलूक से निगाह हट जाती है और उसकी निगाह उस खालिक मुतलक पर पड़ती है जिससे इस मखलूक को पैदा किया, जिससे इस मखलूक को चलता फिरता बनाया है, जिससे इस मखलूक को बोलता चालता बनाया है, जिसे इस मखलूक को जागता सोता बनाया है, जिसे सारी कुदरत इस मखलूक के अंदर जाहिर कर रही है। तो वो फिर उस कादिर मुतलक को देखता है और अपने सारे के सारे अब जाहिर और बातिन की जितने भी काम है वो कादिर मुतलक के सुपुर्द कर देता है। ये वो ईमान का आखिरी दर्जा है कि जब मोमिन को ये हासिल हो जाता है तो फिर हकीकत यह है कि उसको फिर गोया कि उस दिल की आँख से खुदा को देखता है। और जब खुदा को देखने लगे, ज़ाहिर है कि दुनिया के अंदर अगर बादशाह आपके सामने हो और आप उससे गुफ्तगू कर रहे हों तो आप दाएं बाएं के सारे माहौल से गाफिल हो जाते हैं, आपको ख़बर भी नहीं होती मेरे दाएं कौन मेरे बाएं कौन, क्योंकि बादशाह का रोब, बादशाह की वजाहत, बादशाह का असर आप पर इतना तारी है कि आप बादशाह में मुनहमिक हो जाते हैं। मोमिन जब दिल की आँख से बादशाहों के बादशाह को देखता है उसमें फिर ऐसा मुनहमिक हो जाता है, उसको ये कायनात नज़र नहीं आती। वो फिर जब सूरह फातिहा में ये कहता है इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, तेरी ही हम इबादत करते हैं और तुझ ही से हम मदद मांगते हैं, जब ये बात कहता है तो वह हकीकत के साथ कहता है और हकीकत के साथ जब यह बात उसके मुंह से निकलती है तो सजदे में गिरता है, तो उस बादशाह के कदमों में गिरता है। यह है वो ईमान की हकीकत। तभी तो आप देखते हैं कि नमाज की हर रकात में सूरह फातिहा को दोहराया, क्योंकि सूरह फातिहा का निचोड़ और खुलासा यह आयत है इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। सूरह फातिहा पूरे कुरान का खुलासा निचोड़ है। हदीस में आता है कि पूरे के पूरे कुरान का खुलासा निचोड़ सूरह बकरा है और सूरह बकरा का निचोड़ और खुलासा सूरह फातिहा है और सूरह फातिहा का निचोड़ और खुलासा इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन की आयत है। तो इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन के दोहराने के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने हमारी हर रकात में सूरह फातिहा को रखा है।
कि ताकि ये मोमिन बंदा जब कहेगा इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन कि तेरी ही हम इबादत करते हैं, ही भी नहीं, इसे इय्याका को मुकद्दम किया है, मफूल मुकद्दम किया है, और जब मफूल मुकद्दम होता है तो हसर का माना देता है, इसका मैं तेरी ही हम इबादत करते हैं, तेरी भी हम इबादत करते ये नहीं है। अगर कहा तेरी भी हम इबादत करते तो ये तो शिर्क बन जाता है, और शिर्क की नफी तो अल्लाह तबारक व तआला ने की है। इय्याक नअबुदु तेरी ही हम इबादत करते हैं, वह इय्याक नस्तईन और तुझ ही से हम मदद मांगते हैं, तुझसे भी मदद नहीं मांगते, तुझसे ही मदद मांगते हैं। जब ये जुमला कहता है तो हकीकत के साथ कहता है, और ये हकीकत जब फैलती है तो मोमिन की नमाज नूरानी होकर आसमानों पर पहुंचती और अल्लाह के यहाँ शर्फ कबूल पा लेती, और फिर ऐसे नहीं जाती, ये नमाज मोमिन के दुआ करती भी जाती है, दुआ करती भी जाती है, ए अल्लाह के बंदे जैसे तूने मुझे नूरानी और खूबसूरत बना सवार के अल्लाह के सामने पेश किया है, मैं भी तेरे लिए नूरानियत की और फलाह की दुआ करती हूँ। और आप समझ जाएं नमाजी की दुआ इतनी मुअस्सर है कि हर आदमी नमाजी से दुआ कराता है, और खुद नमाज दुआ करे तो उस दुआ का आलम क्या होगा, वो दुआ यकीनन कबूल। तो नमाज दुआ करती हुई जाती कि अल्लाह इसको भी ऐसे नूरानी कर दे, ऐसी खूबसूरत कर दे जिस खूबसूरती से इसे मुझे अदा किया। लेकिन अगर इसने इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन बस एक तोते की तरह रट के कह दिया, उसके हकायक पर निगाह नहीं डाली, और बस निगाह उसकी पूरी इस कायनात पर है, रब्बे कायनात से हटकर वो रब्बे कायनात के सामने खड़ा है, तो नतीजा क्या होगा? हदीस में आता है कि ये नमाज आसमानों पर जब जाती है तो क्या कहती है, अल्लाह जिस तरह इसने तू मुझे बर्बाद किया नमाजी ने, या अल्लाह इसको भी तो इसी तरह हलाक और बर्बाद कर। और हदीस में आता है ये नमाज जब पहुंचती है तो अल्लाह तबारक व ताला मैले कपड़े की तरह ऐसी नमाज को लपेट कर नमाजी के मुंह पे मार देते हैं कि इस नमाज की मुझे जरूरत नहीं। जिस नमाज के अंदर तूने चारों रकात में इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन का सबक पढ़ा, और तुझे चार दफा दोहराने के बावजूद, क्योंकि आप जानते हैं कि दुनिया के मुकदमे में मैक्सिमम गवाह चार होते हैं, चार होते हैं, मालियाती मामले में दो गवाह, लेकिन आप जानते हैं जिना के मामले में चार गवाह, और चार से ज्यादा गवाह की कोई तफसील नहीं है। निसाब जो मैक्सिमम शरीयत के अंदर चार गवाहों का है, गोया कि अल्लाह तबारक व ताला ने आपको चार रकात दी, और चार रकातों में आपने इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन की हकीकत को बयान किया, आप चार दफा दोहराने के बावजूद उसकी हकीकी नूर को हासिल नहीं कर सके, उसके असल लिम और राज को हासिल नहीं कर सके, और तोते की तरह रट के इय्याक नअबुदु इय्याक नस्तईन कह के आप आगे चले गए। तो अल्लाह तबारक व ताला को ऐसी गफलत गवारा नहीं है, अल्लाह तबारक व ताला ऐसे नमाजी की नमाज को मैले कपड़े की तरह लपेट के उसके मुंह पे मार देते हैं कि तुझे ये हकीकत ही समझ नहीं आई, चार गवाह तुझे पेश कर दिए और तेरी नमाज पर चार गवाह यहां मौजूद थे इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन के, और तूने किसी गवाह का कोई असर नहीं लिया, पहली रकात छोड़ी, दूसरी छोड़ी, तीसरी छोड़ी, चौथी रकात तक तो कम अज कम उसका असर तेरे कलब के आना चाहिए, क्योंकि बंदे की फितरत ये जब एक बात को बार बार दोहराता है उसका असर दिल पे आता है, और तूने चार मर्तबा इस कलमे को दोहराया कि जिसके अंदर तौहीद की हकीकत थी, तवक्कल का जिसके अंदर कमाल था, तूने उसका कोई असर ही नहीं लिया, लिहाजा ऐसी नमाज को अल्लाह तबारक व ताला रद्द कर देते। लेकिन मोमिन बंदा जब इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन की हकीकत को लेकर चलता है, तो मैंने बताया कि जब सजदे में जाता है तो उसको ऐसा लगता है कि उसका सर अल्लाह तबारक व ताला के कदमों में। तो बहरहाल, तो कहने का मकसद कि बंदा मुशाहदे का बंदा है, लेकिन जब दिल की आंखें खुल जाती हैं, और याद रखो अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की जितनी मेहनत थी, कमोबेश 1,24,000 अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, उनका सिर्फ एक मकसद था, इंसानों की दिल की आंख को खोल देना, बसीरत की आंख को खोलना उनका मकसद, और कोई मकसद नहीं। क्योंकि पता है कि सर की आंखें तो सबकी खुली हुई हैं, अबू जहल भी आंखों से देखता है, अबू बकर भी आंखों से देखता है, उतबा भी आंखों से देखता है, उमर भी आंखों से देखता है, शैबा भी आंखों से देखता है, उस्मान गनी भी आंखों से देखता है, वलीद भी आंखों से देखता है, अली मुर्तजा भी आंखों से देखता है, सर की आंखें सब एक यूनिवर्सल लॉ के तहत सब सर की आंखों को देखते हैं, उसी आंखों के साथ देख के फैसला करते हैं, लेकिन दिल की आंख किस्मत वालों की खुलती है, और नबी जब आते हैं वो असल में इंसानों की दिल की आंख को खोलते हैं। और जब बंदा दिल की आंखों से देखने का आदी हो जाता है तो फिर सर की आंखों से देखे की नफी कर देता है, कहा कि नहीं ये कुछ नहीं है, असल में मैं दिल की आंख से इसकी हकीकत को देखा।
چنانچہ حدیث میں آتا ہے غزوہ بدر کا موقع ہے، غزوہ بدر میں جب مشرکین مکہ کو شکست ہوئی اور بے موت مارے گئے خوب، تو ابو سفیان نے جاتے ہوئے یہ کہا کہ کوئی بات نہیں، اس دفعہ تو خیر ہمیں مار پڑ گئی، لیکن اگلے سال پھر بدر کے اندر ہم آئیں گے، پھر مقابلہ ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہاں ٹھیک ہے، اگلے سال پھر ہم آئیں گے. دونوں لشکر چلے گئے. اب اگلے سال کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیاری فرمائی، کہا کہ چلو بدر پہنچنا ہے. اب صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین تیار ہو رہے ہیں بدر کے لیے. ادھر ابو سفیان نے بھی لشکر اپنا تیار کیا، وہ بھی چل پڑا مکہ سے نکلا. تو راستے میں اس پر ایک دہشت طاری ہو گئی، ایک خوف طاری ہو گیا، کیونکہ پہلا جو بدر کا واقعہ ہو اس میں جس طرح وہ مارے گئے، بڑے بڑے اس کے سردار ابو جہل سمیت جو ہے وہ جہنم رسید ہوئے ہیں، تو ایک خوف طاری ہو گیا. تو سوچنے لگا کہ یار کوئی بہانہ کر کے واپس چلنا چاہیے. تو بہانہ کیا کیا کہ دیکھو قحط سالی کا زمانہ ہے، اب اس قحط سالی کے اندر ہم جنگیں کرنے چلے جائیں، اس سے بہتر یہ ہم اپنے جو ہے وہ زراعت کو سنبھالیں، کھیتوں کو سنبھالیں، اپنے قصبے معاش کو سنبھالیں، پھر کبھی دیکھیں گے. لیکن دل میں یہ بات تھی کہ یار اگر اس طرح لوٹے تو یہ تو شرم کی بات ہے، کوئی ایسی سبیل بن جائے کہ الزام مسلمانوں پر آ جائے کہ جی مسلمان نہیں آئے اس لیے ہم واپس آ گئے. تو کیا دیکھا کہ عبد القیس کا ایک قبیلہ وہ مدینے کی طرف جا رہا ہے، تجارتی قبیلہ. روکا، کہا کہاں چلے؟ کہا کہ ہم مدینہ جا رہے ہیں تجارت کے لیے. کہا کہ ہمارا ایک کام کرو، ان کو کچھ دے دیا، پیسے ویسے دے دیے، اور کہا کام یہ کرو کہ جب مدینہ پہنچو تو وہاں جا کر ہمارے لشکر جرار کے بارے میں خوب باتیں کرو. کہا کہ مشرکین مکہ اس دفعہ تو بڑے زبردست تیاری کے ساتھ آ رہے ہیں، انہوں نے پہلے جو بدر کے اندر شکست ہوئی ہے اور بڑے بڑے جو سردار مارے گئے اس کی شکست کا انہوں نے جو بدلہ لینا ہے، اور وہ بڑی تیاری کے ساتھ بڑے اسلحے کے ساتھ لاہور لشکر کے ساتھ آ رہے ہیں، تم لوگ اس کے سامنے ٹھہر نہیں سکتے، تم لوگ باز آ جاؤ. یہ ڈرا دینا وہاں جا کے تو مسلمانوں پہ ایک دہشت و خوف طاری ہو جائے گا، اور وہ جب نہیں آئیں گے اس مقام بدر پر لڑنے کے لیے نتیجہ کیا ہوگا کہ ہمیں موقع مل جائے گا، دیکھو جی وہ آئے نہیں، مسلمان ڈر گئے بھاگ گئے، بزدل، تو ہماری عزت رہ جائے گی. اب یہ عبد القیس کا قبیلہ مدینے پہنچا ہے، ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے ساتھ تیاری کر رہے ہیں کہ چلو بدر چلنا ہے. اب اس قبیلے نے ساری تفصیلات سنانی شروع کر دی کہ وہ ہو کہاں کی تیاری، کہا بدر چھوڑیے چھوڑیے، پہلی دفعہ آپ لوگوں کو فتح ہو گئی، اب تو جو کریں گے وہ مشرکین مکہ، پہلے 1,000 آئے تھے، اب تو سمجھو 10,000 آ رہے ہیں، اور اسلحے سے لیس، اب تو تم لوگوں کو وہ تو اتنے تپے میں اتنے غصے میں ہیں کہ تم لوگوں کے تو تکا بوٹی کر دیں. اب یہ سب اس سے ابو سفیان یعنی مشرکین مکہ کے لشکر جرار کا تذکرہ کیا. اب ادھر یہ لشکر تذکرہ کر رہا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں اور یہ ساری گفتگو ہو رہی ہے، تو دیکھ آنکھوں سے کیا نظر آ رہا تھا، کان کیا سن رہے تھے، اتنا بڑا لشکر، اتنی بڑی طاقت، تہتے کر دیں گے، آنکھ یہ دیکھ رہی ہے، کان یہ سن رہے ہیں، لیکن صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو محنت کی تھی، ان کی دل کی آنکھیں کھولی تھیں، سر کی آنکھوں پر اعتماد نہیں، دل کی آنکھیں کھولی تھی، اور دل کی آنکھ سے وہ اپنے نہ نظر آنے والے خدا کو دیکھ رہے تھے. جیسے یہ جملے سنے، جیسے یہ ساری باتیں سنی، باوجود اس کے فطرت یہ تھی کہ دہشت آ جاتی، خوف آ جاتا، ایک دوسرے کو دیکھتے کہ یار کیا بنے گا، رسول اللہ کو دیکھے یار رسول اللہ اب آپ کا کیا مشورہ ہے، یہ کرتے نہیں. جیسے ہی بات سنی تو قرآن کہہ رہا ہے سورۃ آل عمران میں اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کی اسی بانی شان کو بیان کیا، کیا بے اختیار صحابہ کے منہ سے نکلا حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، جھوم رہے ہیں اور کہہ رہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، ہمارے لیے اللہ کافی ہے، وہ بہترین کارساز ہے، ہمارے لیے اللہ کافی ہے، دنیا کی کوئی طاقت ہمیں رسوا نہیں کر سکتی، دنیا کی کوئی طاقت ہمیں شکست نہیں دے سکتی، ہم خدا کو دیکھ کر خدا کے لیے جا رہے ہیں. اللہ اکبر، یہ تھی وہ دل کی آنکھ. آج کا مسلمان چند حالات سنتا ہے تو اس کا پسینہ خشک ہونے لگتا ہے، اس کا خون نہیں، ہم عام انسان نہیں ہیں، ہم انسانوں سے اوپر کے لوگ ہیں، ہم مسلمان ہیں،
अल्लाह ने हैवान बनाया, फिर इंसान बनाया, इंसान के ऊपर के लोग ये मुसलमान को बनाया, और मुसलमान से भी ऊपर के लोग उम्मत मुहम्मदिया को बनाया है। मुसलमान दूसरी कौमों के लोग भी अपने अपने वक्त में मुसलमान कहलाते थे। इब्राहिम ने भी कहा मैं मुसलमान हूँ, मेरी उम्मत मुसलमान है, सब ने मुसलमान कहा। लेकिन ये जो मुसलमान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मती है, ये मुसलमान से ऊपर की चीज़ है, और मोहम्मद को उम्मती। कुंतुम खैरा उम्मती उखरियत लिन्नास, तुम्हें तो लोगों के नफ़े के लिए पैदा किया गया है, तुम्हें अपने नफ़े के लिए पैदा नहीं किया। तुम्हारा लेवल बहुत अपर है। जब तुम ऐसे हालात सुने, तुम्हारी शान यही हो हसबुनल्लाह व नेमल वकील, हसबुनल्लाह व नेमल वकील, हमारे लिए अल्लाह काफ़ी है और बेहतरीन कारसाज है। वो जो कार्रवाई करता है वो कार्रवाई निशाने पर पड़ती है, दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती। देखो ये वो दिल की आंख थी, ये वो तवक्कल था, अपने जैसे मखलूक पर नहीं। अगर अपने जैसे मखलूक पर तवक्कल सहाबा का होता तो वो भी सोचते कि हाँ अब क्या करें, हमारी तो नफरी कम है, हमारा तो असला कम है, हमारे तो लोग कम हैं। लेकिन वो इतना बड़ा लश्कर जरा नहीं, उन्होंने इस मखलूक से बालातर होकर उस खालिक मुतलक को देखा जिसे इस मखलूक को पैदा किया है, जिसे एक इशारे पर आसमान और ज़मीन को मुखल्लक कर दिया है, उस खुदा को देखा, उस खुदा को साथ ले कर चल रहे हैं। इसलिए कह रहे हसबुनल्लाह व निमल वकील, और अल्लाह को ये अदा सहाबा की इतनी पसंद आई, इनका ये तवक्कल और एतमाद अल्लाह को इतना पसंद आया, अल्लाह ने सूरत आले इमरान में पूरा एक किस्सा उतार दिया कि मेरे सहाबा ने जब ये अहवाल सुने, खौफ के अहवाल जिसमें खौफनाक सूरत हाल बयान हो रही है, और उन्होंने क्या किया, अपनी मोहब्बत की, अपनी इताअत की सारी डोरें मेरे दरबार में डाल दी, और जब मेरे हाथ में जब चीज़ आती तो वो कभी ज़ाया नहीं होती। इसकी ज़रूरत है, यह है वो तवक्कल ईमान अल्लाह पर। अल्लाह को लेके बंदा जब चलता है तो फिर दुनिया की कोई ताकत ठहर नहीं सकती। भले इसराइल के अंदर मुसलमान पर जुल्म हो, फलस्तीन में मुसलमान काटा जाए, बर्मा के अंदर मुसलमान काटा जाए, जो है दुनिया के और खित्तों सीरिया के अंदर मुसलमान काटा जाए, दुनिया की किसी जगह पर मुसलमान पर आप जितने भी पहाड़ मुसीबत के तोड़ते रहें, लेकिन याद रखो मुसलमान मिट तो सकता है लेकिन मुसलमान पीछे नहीं हट सकता। इसलिए कि यह तो खुदा को देख के चलता है, ये तो हसबुनल्लाह व नेमल वकील का विरोध करता है। ये तुम दुनिया के वकीलों के पीछे दौड़ते हो, इस वकील को मुकदमा दे दिया, उस वकील को मुकदमा दे दिया, इस वकील को मुकदमा दे दिया, और अल्लाह कहते हैं मैं तो नेमल वकील हूं, सारे वकीलों से बेहतरीन वकील मैं हूं, मेरे दरबार में जब तुम्हारा मुकदमा आएगा तो मैं हक और बुलंदी को ऊंचा कर दूंगा। अल्लाह अकबर। तो ये हसबुनल्लाह व नेमल, तो सहाबा इकराम देखो उन्हें दिल की आंख से देखा, और नबी ने यही तरबियत की। एक हदीस में आता है अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला फरमाते कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जा रहा था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़ा हुआ है, और हम चले जा रहे हैं तो एक शख्स नज़र आया बड़े बुरे हाल में। आपने फरमाया कि तेरा ये हाल किसने कर दिया? कहा कि गुर्बत और तंगदस्ती और बीमारी ने मेरा ये हाल कर दिया। गुर्बत भी है, तंगदस्ती भी है, बीमारी भी है, इसलिए मेरा ये हाल हो गया। आपने फरमाया अच्छा, मैं तो ये ऐसे कलमात ना बता दूँ कि अगर तू तो वो कलमात पढ़े तो अल्लाह तबारक व ताला तेरी गुर्बत को अमारत में और तेरी बीमारी को सेहत में बदल दे। देखो आप सोचिए नबी क्या सबक दे रहा है, खुदा की तरफ उसको मुतवज्जे कर रहा है, बजाय इसके कि अच्छा ओहो आप किसी डॉक्टर को दिखाइए यार, अच्छा आप जो है टॉनिक खाइए यार, आप विटामिन्स खाइए, आप ऐसा करिए, फलां जगह कंपनी में दरख्वास्त दीजिए, आपको जॉब मिलेगी। अल्लाह, यही तो नबी आया है हमें तरबियत करने, मखलूक से निगाह उठा के खालिक की तरफ, क्योंकि वहां से फैसले होंगे तो ये मखलूक खुद ब खुद तुम्हारे दरवाजे पे आके तुम्हारा रिज़्क देगी। कहा कि कलमात बताता हूं, और फरमाया कि ये कलमात तुम पढ़ा करो, तवक्कल तू अलल हय्यिल लज़ी ला यमूत, मैंने भरोसा और तवक्कल कर लिया उस जात के ऊपर जो जिंदा है कभी मरती नहीं है। मरने वालों पर तवक्कल करने वाला ये अहम और बेवकूफ है, ये मखलूक जो उसकी जैसी है मरने वाली है, हैवानात हों, जमदात हों, नबतात हों, मादनियात हों, खुद इंसान हो, मलाइका अर्ज़ो समावात हों, ये सारी की सारी मखलूक पे एतमाद करने वाला जो है ये अहमक और बेवकूफ़ है, क्योंकि ये फना होने वाले मरने वाले हैं, जब मर जाएंगे फना होंगे तो तुम्हारा तवक्कल भी ख़त्म। इसलिए नबी ने दुआ में क्या कहा, तवक्कल तो अल्लाह ही अल्लज़ी ला यमूत, कि मैंने भरोसा और तवक्कल किया उस ज़ात के ऊपर जो जिंदा है, ला यमूत कभी मरती नहीं है, जब मरती नहीं है उस पर जब आपका भरोसा आएगा तो आपका भरोसा भी कभी टूटेगा नहीं। और उसके बाद आपने
सूरत बनी इसराइल की आखिरी आयत 111 नंबर पूरी तिलावत की, वो साथ शामिल की। और यह आयत मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको याद रखना आसान हो, अगर अमल करना है याद रखना आसान हो। आपने पूरी आगे तिलावत की, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यत्तखिज़ वलदा वलम यकुल लहु शरीकुन फिल मुल्क वलम यकुल लहु वलियुन मिन ज़ुल्ली वकब्बिरहु तकबीरा, आगे पूरी तिलावत की कि तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने अपना कोई बेटा नहीं बनाया, क्योंकि बेटे की फिक्र वो करता है कि जो नाकिस है, कहता है मेरी औलाद हो, मेरी वारिस बने, मेरे माल को संभाले, मेरे बिजनेस को संभाले, मेरे कार को समझा रहे, मेरे काम को संभाले। तो गोया कि कमज़ोर जब वो बेटे बेटे की तमन्ना करता है और वो इतना ताकतवर, उसको बेटे की कोई हाजत और ज़रूरत नहीं है, उसे कोई बेटा नहीं बनाया। अच्छा, बेटा नहीं बनाया, हो सकता उसका पार्टनर ऐसा हो कि जिसलिए उसको बेटे की ज़रूरत नहीं है, उसका बिजनेस इतना अच्छा जा रहा है। फरमाया नहीं, वलम यकुल्ला शरीक उन फिल मुल्क, वो अपनी बादशाहत के अंदर उसका कोई शरीक भी नहीं है, उसके अकेले की बादशाहत है, वो बादशाह मुतलक है, उसके साथ कोई शरीक भी नहीं है, कोई शरीक के सहारे की वजह से वो बेटा नहीं चाहता। नहीं नहीं, उसका कोई शरीक नहीं, उसकी बादशाहत अकेली बादशाहत। अच्छा, अगर ये बात है तो फिर कल को मसाइल पेश आए तो क्या होगा? फरमाया वलम यकुल्ला वलियुम मिन ज़ुल्ली मिनजुल्ली, और फरमाया कि उसको इस बात की भी जरूरत नहीं है कि अपनी आजी और इंकिसारी, अपनी कमजोरी को दूर करने के लिए किसी मददगार की जरूरत हो, उसको अपनी कमजोरी दूर करने के लिए किसी मददगार की भी जरूरत नहीं है। और जाहिर है वहां कमजोरी है ही नहीं, वहां जोफ है ही नहीं, वहां नक्स है ही नहीं, तो फिर किसी मददगार की जरूरत क्यों पड़ेगी? क्योंकि बस औकात इंसान कमजोर होता है, किसी ताकतवर का सहारा लेकर उसको अपनी ताकत ले लेता है। फरमाया कि नहीं, वो उसके यहां ज़ोफ़र इज्जत है ही नहीं, लिहाजा उसको किसी मददगार की जरूरत ही नहीं। वह कब्बिर हो तकबीरा, तुम उसकी बड़ाई बयान करो, उसकी तकबीर बयान करो कि जैसा उसकी बड़ाई बयान करने का हक है, क्योंकि वो बादशाहों का बादशाह है, जो ताकत और कुव्वत उसके पास है वो किसी दूसरे के पास नहीं है। वह कब्बिर हो तकबीरा, कि उसकी जो है बड़ाई बयान करने का हक अदा कर दो। हम जो नारा तकबीर लगाते ये उसी का हिस्सा है, नारा तकबीर, नारे तकबीर अल्लाह अकबर, नारे रिसालत मोहम्मद रसूलुल्लाह, नारे रिसालत मोहम्मद रसूलुल्लाह, ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद, ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद, नामूसे रसूल, नामूसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदाबाद, नामूसे अंबिया जिंदाबाद। तो हकीकत यह है, तो देखो फरमाया वो कब्बिर तकबीरा, उसकी बड़ाई बयान करो। और जब बंदा अल्लाह तबारक व तआला की बड़ाई बयान करता है तो बयान करने से बड़ाई कलब और जान के अंदर आती है। जब जान में अल्लाह की बड़ाई आ गई, और ये वो बड़ाई है कि जो इंसान के पैदा होते ही अल्लाह तबारक व तआला ने मासूम बच्चे के कान के अंदर डाला था, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर की सदा उस मासूम बच्चे ने सुनी थी और बता ये दिया था, भले तू इस आजिज पैदा हुआ है, ना खुद खा सकता है, ना खुद पी सकता है, ना खुद उठ सकता है, ना खुद हग बूझ सकता है, ना तू अपने आप को पाक कर सकता है, लेकिन याद रख हम जिस बड़ी जात का तुझे पैगाम देते हैं, अगर तूने उसका दामन थाम लिया तो कायनात में सबसे ज्यादा ताकतवर तू ही हो जाएगा। तो बचपन में हमें ये सबक दे दिया, अल्लाह अकबर की अजान दे, और फिर सारी जिंदगी ये कह दिया उस जब कबीर जात का साथ नहीं छोड़ना। पांच टाइम हम तुम्हें रिमाइंड करेंगे अजान के अंदर, और पांच टाइम रिमाइंड करेंगे तुम्हारी जो है वो इकामत के अंदर, अल्लाह अकबर करके, और तुम उसी तकबीर को सामने रख के उस बड़ी जात का दामन थामने रखना। दुनिया के अंदर तुम अपनी इज्जत और कमजोरी को दूर करने के लिए किसी ताकतवर का दामन थामते हो तो अल्लाह से बढ़कर ताकतवर कोई नहीं। उसका जब दामन थाम लोगे तो दुनिया के अंदर तुम्हारा कोई बाल बेका नहीं कर सकता। और हकीकत है आज 1400 साल गुजर गए हैं, दुनिया ने जोर लगा लिया, दुश्मनान इस्लाम ने जोर लगा लिया, इस्लाम मिट जाए, कुरान मिट जाए, मुसलमान मिट जाए, लेकिन ये मिटा नहीं सके, क्योंकि कुरान में अल्लाह ने कह दिया वलो करियल मुशरिकून वलो करियल काफिरून, ये काफिर मुशरिक जितने भी कराहत करें, जितना भी नापसंद करना चाहे इस्लाम मुसलमानों को, लेकिन इस्लाम और मुसलमान को मिटा नहीं सकते, इसलिए कि वह आखिरी दीन है, यह सच्चा नबी है। क़यामत तक अगर किसी की नबूवत का परचम बुलंद होगा तो वह मुहम्मद मुस्तफ़ा का होगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो बस बात वही है कि हमें अंदर से मजबूत होना है, अपने ईमानों को मजबूत करना है। और जाहिर है कि इंसान जब तवक्कल करता है, और मैंने देखा कि तवक्कल की तीन किस्में हैं, एक आमियाना तवक्कल है, एक मोमिनाना तवक्कल है, और एक अंबियाना तवक्कल है। आमियाना तवक्कल का मतलब यह है कि इंसान नजरियाती तौर पर तो अल्लाह पर निगाह रखता है,
अकीदे की निगाह से तो अल्लाह पे निगाह रखता है, और असबाब जब इख्तियार करता है तो अमली तौर पर असबाब पर ज्यादा एतमाद करता है। वैसे तो कहता है जी बस अल्लाह ही करेंगे, लेकिन असबाब जो इख्तियार उस पर निगाह उसकी ज्यादा होती है। उसकी मिसाल यूं, जैसे आप अदालत में मुकदमा वकील के हवाले कर देते हैं और वकील आपका केस लड़ता है, आप ये सोचते हैं अल्लाह फतह देंगे और वकील को काम में लगा दिया, लेकिन आप वकील के सुपुर्द करके गाफिल नहीं होते, बल्कि उस मुकदमे के बारे में सुबह शाम नजर रखते हैं, वकील से अपडेट लेते हैं, हाँ जी क्या बना, पेशी में क्या हुआ, तुमने क्या जवाब दिया। उस गोया कि वो जो वकील जो आपने इख्तियार किया, उस वकील के असबाब पर आपकी निगाह ज्यादा होती है और अल्लाह तबारक व तआला पर निगाह कम होती है। फरमाया ये आमियाना तवक्कल है कि असबाब पर निगाह ज्यादा है और रब्बुल असबाब पर निगाह कम हो जाती है। दूसरा फरमाया मोमिनाना तवक्कल है। मोमिनाना तवक्कल यह है कि असबाब तो इख्तियार करता है बंदा, असबाब इख्तियार करता है और अल्लाह पे निगाह रखता है, लेकिन वो ये सोचता है कि असबाब की कोई हकीकत नहीं है। असबाब में अगर ताकत डालनी है तो उस अल्लाह ने डालनी है, लिहाजा पहले वो अल्लाह पे निगाह रखता है कि या अल्लाह आप ही ने इस सबब को ताकतवर बनाना है, या अल्लाह खेत में बीज डालना मेरा काम है, खेती उगाना तेरा काम है, या अल्लाह दवा खाना मेरा काम है, शिफा देना तेरा काम है, या अल्लाह ये सबब इख्तियार करना मेरा काम है, अब औलाद देना तेरा काम है। उसकी निगाह अल्लाह पर रहती है और असबाब को सानवी दर्जे में एक सबब के तौर पे इख्तियार करता है। ये मोमिनाना तवक्कल है और इसी तवक्कल का हुक्म है कि ये तवक्कल इख्तियार करो, सबब इख्तियार करके निगाह अल्लाह पे रखो कि नतीजा अल्लाह ने जाहिर करना। और तीसरा अंबियाना तवक्कल, नबियों का तवक्कल। और नबियों का तवक्कल तो इतना ऊंचा तवक्कल है कि बसा औकात वो खुद रब्बुल असबाब को भी पुकारते नहीं है, यानी अल्लाह से भी नहीं कहते कि ये काम कर दे, वो अल्लाह से भी नहीं कहते, वो ये सोचते जब अल्लाह मुझे देखता है, अल्लाह मुझे सुनता है, अल्लाह जो है समझता है, अल्लाह के सामने सारी चीज है, अल्लाह अगर मेरा दोस्त है और मैं अल्लाह को दोस्त हूं तो दोस्त दोस्त की मुसीबत के लिए खुद आएगा, वो अल्लाह से भी नहीं कहते। ये अंबियाना तवक्कल। चाचा आप देखते हैं नमरूद ने जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला, आग में डाला, और रिवायात में आते हैं जब आग में डालने लगे हैं तो वजीर मुशीर ने कहा कि ऐसा करे बादशाह सलामत, आप अपना जुब्बा अपना कुर्ता पहना के इनको डालिए, इसलिए कि अगर ये अपने खुदा की वजह से ना जले हम कहेंगे देखो जी बादशाह का कुर्ता पहना हुआ था तभी बचा है, हमें बात करने का मौका मिल जाएगा, और अगर जो है वो हमारी चल गई और वो उसके खुदा ने उसको ना बचाया वो जल गया तो हम कहेंगे जाहिर है कि वो था ही ऐसा, उसे नमरूद को खुदा नहीं माना तब भी नमरूद ने उसको जला दिया, तो फिर कुर्ते को कौन देखेगा। तो लिहाजा उसने अपना जुब्बा पहना दिया और रस्सियों में बांध के आग आग में डाल दिया। अल्लाह अकबर, रिवायात में आता है जैसी आग के अंदर डाला है तो आग ने सबसे पहले नमरूद के जुब्बे को जलाया, उसके लिबास को जला के राख कर दिया, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम का एक बाल बेका नहीं किया और आपके लिए आग को गुले गुलजार कर दी और वहां पर जब आप बैठे, इसलिए कि जब आप जब जाने लगे आग के अंदर इब्राहिम अलैहिस्सलाम आसमानों से उतरे, कहा कि अल्लाह के खलील आप बताइए मुझे हुक्म कीजिए इस आग को नमरूद पर पलट दूं, उनको जला के राख कर दूं। कहा कि तू कौन है? कहा कि मैं जिब्राइल फरिश्ता हूं, आपका खादिम हूं। कहा कि मेरा खुदा कहाँ है? कहा खुदा आसमानों से सारा नजारा देख रहा है। कहते जब मेरा दोस्त मुझे देख रहा है तो मेरा दोस्त खुद आके मेरी मदद करेगा, तेरी जरूरत नहीं। उन्होंने तो अल्लाह से भी दुआ नहीं की। तवक्कल का आलम यह है, इसलिए कि वो इश्क चल रहा है, इश्क चल रहा है। अल्लाह अकबर। अब जब वहां गए तो आसमानों से आवाज आ गई, कुल्ला या नारु कूनी बर्दों व सलामन आला इब्राहिम। हमने हुक्म दे दिया आग, ए आग इस इब्राहिम के ऊपर जो है वो ठंडी हो जा, और फरमाया सलामा और उसके ऊपर सलामती हो जा। अल्लाह अकबर, मोहम्मद रसूलुल्लाह। तो कह रहे फरमाया कि इस आग को कहा कि ठंडी हो जा, और ठंडक ऐसी नहीं कि मेरे इब्राहिम को तकलीफ पहुंचे, ठंडक ऐसी हो कि जो सलामती वाली हो, मेरे इब्राहिम का बाल बेका ना हो। अब देखो यहां इब्राहिम ने मांगा नहीं कि अल्लाह मुझे बचा, नहीं, कहा कि मेरा दोस्त जब देख रहा तो मुझे फिर परवाह ही नहीं है, और दोस्त वही होता है कि जो दोस्त की मदद के लिए दौड़ता है।
जब हम अपने अल्लाह को अपना दोस्त बना लेंगे तो फिर हमारी हालत भी यही होगी, फिर हमें परवाह नहीं है, ये दुनिया के नक्शों की हकीकत नहीं। असबाब हैं दुनिया गुजारने के, बंदे की कमजोरी है, ज़ाहिरी सबब इख्तियार करता है, वो खाना खाता है ताकि भूख मिट जाए, पानी पीता है ताकि प्यास मिट जाए, लेकिन भूख इंसान खुद नहीं मिटा सकता, प्यास खुद नहीं मिटा सकता, भूख अल्लाह मिटाता है, प्यास अल्लाह मिटाता है। दवा खा के इंसान, दवा खाना बंदे का काम है, शिफा बंदा हासिल नहीं कर सकता। तभी तो फरमाया के नस्ता तुझे ही से हम मदद मांगते हैं, या अल्लाह खाना खाना हमारा काम है, भूख मिटाना तेरा काम है। वरना जूल बकर जिनको भूख की बीमारी हो जाती है वो 20-20 क्या 200-200 रोटी खा जाते हैं, 500-500 बिरयानियों की प्लेटें खा जाते हैं, भूख नहीं मिटती, क्योंकि भूख मिटाना अल्लाह का काम। इसी तरीके से इस्तिस्का की बीमारी, जिसको प्यास की बीमारी लग जाती है, वो घड़े के घड़े पानी पी जाते हैं लेकिन प्यास नहीं मिटती है, क्यों? कि प्यास मिटाना अल्लाह का काम था, हमारा काम सिर्फ पानी पीना है, इसी ने दवा खाना हमारा काम। तो गोया कि इस बंदे की निगाह इस पर होती है, अल्लाह सबब इख्तियार करना मेरा काम है, हकीकत में नतीजा उतारना तेरा काम। और ये बात हजरत मरियम अलैहिस्सलाम दर्द ज़े है, विलादत की तकलीफ है, है? और अल्लाह क्या कह रहे हैं, इस दरख्त को, इस खजूर के दरख्त को हिला, जिसको पहलवान ना हिला सके इसको हिला, ताकि ताजा ताजा खजूरें गिरे, ताजा ताजा खजूरें गिरे। या मरियम हुक्म हुज्जी इलैकी बिजी नखलति तुसाकित अलैकी रुतबन जनिया, ऐ मरियम तो इस दरख्त को हिला ताकि ताजा ताजा खजूरें गिरे। तो अल्लाह ने इस कमजोर और नातवा मरियम को दरख्त हिलाने का हुक्म क्यों दिया? असल में दरख्त हिलाना मकसूद नहीं था, एक सबब इख्तियार करना मकसद था, मरियम इस खजूर के तने पे हाथ रखना तेरा काम है, इसको हिला के खजूरें गिराना मेरा काम है, सबब इख्तियार करना तेरा काम, ऐ यूसुफ इस बंद दरवाजे की तरफ दौड़ना तेरा काम है, तू अल्लाह को देख के और अल्लाह को देख के अल्लाह की तरफ दौड़ तेरा काम है, इन दरवाजों को खोलना मेरा काम है। यूसुफ दौड़ता चला गया, दरवाजे खुलते चले गए। इसलिए सबब बस इख्तियार करो, निगाह उस पर रखो और कहो कि हस्बुनल्लाह व नेमल वकील। और मशायख ने लिखा है इस दुआ की इतनी ताकत है, अगर आपको कोई मुश्किल है, आपको कोई तकलीफ है, आपकी कोई मुसीबत है, आपका कोई मकसद है, तो फरमाए 1000 मरतबा अगर आप झूम झूम के इस आयत को अगर पढ़ लें, हस्बुनल्लाह व नेमल वकील, हस्बुनल्लाह व नेमल, 1000 इसका विर्द करें और उसके बाद अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह तबारक व तआला आपके हाथों को खाली नहीं लौटाता, आपका काम हो जाता है। ये वो है, तो ये वो कलमा है कि जिसको मोमिन बंदा बैठा हो तन्हाई में और खुदा को हस्बुनल्लाह व नेमल वकील, हस्बुनल्लाह झूम झूम के इसके नारे लगाए तो अल्लाह तबारक व ताला दिल की आंख से उसको नजर आने लगेगा। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरुद्दामाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज का खुतबा जो स्पॉन्सर किया है पेंसिल्वेनिया से यासिर जहूर और उनकी फैमिली ने, जो रहम टीवी के ऊपर इस पर लाइव सुना गया और पूरी दुनिया में हज़ारों लोग इससे इस्तेफादा कर रहे हैं, हम दुआगो हैं यासिर जहूर साहब के लिए, अल्लाह तबारक व ताला उनको उनकी जायज़ दिली मुरादें पूरी फरमाए और हमारे रहम टीवी को दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाए। और जो पैगाम हक हमने पहुँचाने की कोशिश की है इसमें कोई लफ्जिश कोई कोताही कोई कमी हो, या अल्लाह उसको माफ़ फरमा और अपने लुत्फ़ करम से हमारे इस पैगाम हक को कबूल फरमा के हमारे लिए इसको सदका जारिया फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन।